तो हमारे पास जो ओपीडी में न्यूबॉर्न्स आते हैं वो दो तरह के आते हैं। एक तो होते हैं नॉर्मल न्यूबॉर्न्स, एक होते हैं हाई रिस्क न्यूबॉर्न जिनका वेट बहुत कम था, जिनको आईसीयू में रखना पड़ा 48 आवर्स से ज़्यादा। तो दोनों में हियरिंग स्क्रीनिंग टेस्ट जो है वो अलग अलग होता है। एक तो नॉर्मल जो न्यूबॉर्न है उसमें हम लोग पहले क्या करते हैं, ओई करते हैं। ओई जो टेस्ट है उसमें क्या होगा कि या तो पास आता है या रेफर आएगा। अगर पास आ रहा है तो ठीक है, अगर रेफर आ रहा है तो हम लोग एबीआर टेस्ट जो होता है वो करते हैं फॉलोअप में। अगर एबीआर टेस्ट में पास आ रहा है तो ठीक है, अगर उसमें रेफर आ रहा है तो फिर से हम लोग ऑडियोलॉजिकल असेसमेंट करते हैं बच्चे का। ये तो हो गया नॉर्मल का। जो हाई रिस्क वाले बच्चे होते हैं उनमें हम लोग ओई और एबीआर, ये जो दोनों टेस्ट जो था, जो हम लोग नॉर्मल में अलग अलग कर रहे थे, इसमें हम लोग सेम सिटिंग में करते हैं। ये दोनों टेस्ट करेंगे, ओई और एबीआर। अगर इस दोनों में पास आ रहा है तो ठीक है। अगर ओई में पास आ रहा है लेकिन एबीआर में रेफर आ रहा है तो हम लोग ऑडियोलॉजिकल असेसमेंट करते हैं। अगर ओई में रेफर आ रहा है लेकिन एबीआर पास आ रहा है तो फिर से हम लोग 8 मंथ बाद बच्चे का फॉलोअप करते हैं।